क्या आप जानते हैं कि सफेद मुर्गा पालने से आपको कितना ज्यादा फायदा होगा? तो चलिए बताते हैं। सबसे पहली बात तो सफेद मुर्गा पालना सुन्नत रसूलुल्लाह है, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मुर्गा था जिसका नाम मनकूल था। अब जो शख्स अपने घर में सफेद मुर्गा पालेगा तो उस शख्स पर और उसके घर पर कभी भी जादू का असर नहीं करेगा। इसके अलावा जिसके घर के अंदर मुर्गा पाया जाता है तो उस घर के अंदर शैतान दाखिल होने से डरता है, क्योंकि हदीस के अंदर हमारे नबी का फरमान है कि तुम जब भी मुर्गे की आवाज सुनो तो अल्लाह का फजल मांगो, क्योंकि उस मौके पर वो फरिश्तों को देख रहा होता है और शैतान फरिश्तों से भी डरता है, इसलिए वो इस जगह से हट जाता है। वैसे क्या आपने कभी मुर्गा पाला है? कमेंट में जरूर बताएं।